अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हज 2026 बहुत करीब है और उसके अंदर बड़े इनफरादी नौयत के वाक़यात पे मबनी वीडियोज़ आना शुरू हो चुकी हैं। एक इराकी हाजिया जो तबीयत ख़राब हो जाने की वजह से मौत के बड़े करीब थी, लेकिन उसी वक्त सरकारी वसाइल हरकत में आए और पूरी तवज्जो, ताकत और सरमाया लगा दिया गया इस एक ख़ातून की जान बचाने के लिए। वीडियो तो हम आपको दिखाएंगे, लेकिन साथ ही साथ ये बात करेंगे कि अक्सर जगहों पे तो सरकार आपकी मदद को पहुंच सकती है, अक्सर तरीक़ों से हुकूमत आपको बचा सकती है, लेकिन कुछ जगहें, कुछ मामलात और मौक़े ऐसे हैं कि जहां सऊदी हुकूमत भी किसी को नहीं बचा सकती और सानहात हो सकते हैं। तो पिछले सालों की तरह इस मर्तबा भी हाजियों की सलामती, आपके प्यारों की सलामती के लिए ये वीडियो बना रहे हैं। प्लीज़ इसे अपने प्यारों के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा, लेकिन उससे पहले ये वीडियो देख लीजिए जो इराकी हाजिया को बचाने के लिए सामने आई। ज़मीनी रास्ते से सऊदी अरब में दाखिल होके मक्का और मदीना की जानिब जाने वाली ये ख़ातून, इसकी तबीयत ख़राब हो गई और अच्छा इलाज यहाँ करीबी हस्पताल में मुमकिन नहीं था, तो फ़ौरी तौर पे हेलीकॉप्टर मंगवाया गया और उसी से इसको शिफ्ट किया जा रहा है बड़े हॉस्पिटल में। सिर्फ यही नहीं, बल्कि हज के अय्याम में जो मरीज़ बहुत ज़्यादा बीमार हो जाते हैं तो उनका हज मुकम्मल हो जाए, इसके लिए ये हेलीकॉप्टर सारा दिन मसरूफ़ अमल रहते हैं और हाजियों को मुंतकिल, जो बहुत सीरियस हाजी होते हैं उनको अराफ़ात में मुंतकिल किया जाता है कि वो जो वकूफ़ अराफ़ा है उनका पूरा हो और वो हज अदा कर सकें। फिर बाकी जगहों पे भी उनको लेके जाया जाता है। ये तो एक ख़ातून थी, इसको बचा लिया गया सऊदी हुकूमत ने और भरपूर वसाइल ख़र्च कर रहे हैं। आपको ऐसी ख़बरें तो मिलती हैं हर साल कि जी हाजियों की कमाई हज से कमा रहे हैं वगैरह वगैरह। आज भी देखें दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई है। हमारे ऊपर हमारे ऐसे दुश्मन मुसल्लत हैं जो मुश्तरका दुश्मन हैं। हमारे ईरान के दुश्मन हैं, हमारे सऊदी के दुश्मन, हमारे वो शिया के दुश्मन हैं, हमारे सुन्नी के दुश्मन हैं। लेकिन हम शिया सुन्नी अभी भी उन्हीं बुग़्ज़ भरी बातों में, हम उन्हीं बातों में कि सिर्फ़ मसलक की बुनियाद पे हम एक दूसरे को बुरा कहते हैं। शियों के मुतालिक वो बातें जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं, सुन्नियों के मुतालिक वो बातें, ये थोड़ा-सा हिलाना ज़रूरी है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज बहुत सारी अवाम का ज़हन बदल चुका है। ये शिया सुन्नी वाली बात से निकल के लोग बहुत आगे जा चुके हैं। तो ख़ैर ये मैं बात कर रहा था वसाइल की कि इस तरह से वसाइल इस्तेमाल किए जाते हैं। लेकिन सुन लीजिए कि हुकूमत हर वक्त हर जगह आपके लिए मौजूद नहीं होगी। जिस साल हमने हज किया था उस साल हुआ ये था कि दोपहर के वक्त हुकूमती अहकामात और गुजारिशात को नज़रअंदाज करने की वजह से लोग ऐसे वक्त में रमी करने के लिए निकले कि वो सख्त लू की थपेड़ों में आए, सूरज की गर्मी में आए और जगह जगह लोग गिरे और जगह जगह लाशें पड़ी रहीं कि उनको उठाने के लिए रास्ते और एम्बुलेंसेस नाकाफ़ी हो गई। यानी उनको उठाने के लिए देर लगी। जो ज़िंदा थे, नीम बेहोश थे, उनको बचाने में प्रायोरिटी जब होती है तो फिर लाशों को ज़रा उठाने में देर हो जाती है। ऐसा मंज़र हमने देखा। तो ये क्यों हुआ? इसलिए 2 चीज़ें हैं। एक तो हुकूमती जो गुज़ारिशात थी नज़रअंदाज किया गया और दूसरा सही रास्तों का इस्तेमाल नहीं किया गया। उस साल हुकूमत ने 10 से 3 के दरमियान रमी के लिए जाने के जो रास्ते थे बंद कर दिए थे। लोगों को उनके कैंपों के अंदर लॉक करके कहा था कि अपने एसी वाले ख़ैमों में रहिए, आप बाहर ना निकलिए और बड़ी सख्ती थी, कोई बंदा बाहर नहीं निकलने दिया जाता था। लेकिन लोगों ने क्या किया, 8 बजे 9 बजे ही अपने ख़ैमों से बाहर निकल के बैठ गए और फिर वो अपने रमी के लिए निकले और रास्ता चूँकि धूप वाला था तो लोग, जो बूढ़े लोग थे ख़ास तौर पे मरीज़, वो अपनी जान से गए। दूसरी गलती ये कर दी उन्होंने कि जो रास्ते बनाए होते हैं छाँव वाले रास्ते, उनकी बजाय वो ऐसे रास्तों पे चलते रहे जो धूप वाले थे, जहाँ कोई साइबान नहीं था, तो उनको गर्मी ज़्यादा लगी और इस वजह से भी अमवात हो गई। इस तरह कई ऐसे मौक़े होते हैं जहाँ पे आपको बताया जा रहा है कि यहाँ से ना गुज़रो। आपको लगता है यार रास्ता तो खाली है, ये क्यों नहीं गुज़रने दे रहे? लेकिन हो सकता है कि उसके आगे कोई मसला हो या पीछे से आने वाले रश को डाइवर्ट करने के लिए कोई उनकी स्ट्रैटेजी हो। हर वक्त हुकूमत से अगर आप हर मौके के ऊपर ताउन करेंगे तो ये महफूज तरीन होगा आपके लिए।
वरना अगर जब हज़ारों लोग चल रहे हैं और वहाँ पे किसी को गर्मी से कुछ हो गया है, तो उस तक मदद पहुँचते हुए बहुत टाइम लगेगा। क्योंकि वजह ये है कि जब लोगों का समंदर हो ना, तो वहाँ पैदल चल के भी किसी तक पहुँचना मुश्किल हो जाता है, चे जाए कि उस तक एम्बुलेंस पहुँचे। अपना बहुत सा ख़्याल रखिए, हुकूमत के लिए दुआ कीजिए, अल्लाह उनको मज़ीद हिम्मत ताकत दे कि हज जो है आफ़ियत के साथ मुकम्मल हो। और सब के लिए दुआएँ, अल्लाह आपका हज ऐसा मुबारक करे, ऐसी आपको हिम्मत और ताकत अता फ़रमाए जो पहुँच चुके हो, जो जा रहे हो, कि आप खूब रहमतें समेटो, हज की बरक़ात समेटो और खूब दिल लगा के सेहत के साथ अपनी इबादत मुकम्मल करो।